देखो दोस्तों, माय यूट्यूब चैनल पे कॉमेडी शॉर्ट वीडियो लास्ट तक बने रहे, बहुत मजा आने वाला है। खाते खाते मरे जा रहे हो। ऐसे वीडियो के लिए बने रहे हमारे यूट्यूब चैनल पे। अबे साले साइकिल को एकदम हेलीकॉप्टर बना के रखे हो। अब हम नहीं जाएंगे तुम्हारे साइकिल पर। अच्छा ठीक है, साइकिल पर मत बैठना, हम पैदल चलेंगे। रुको जरा। ऐसे में तो हम मम्मी के घर पहुंच ही नहीं पाए। साले तू अरे काहे परेशान हो रही है? 35 किलोमीटर तो हम चल आए हैं, बस 2 किलोमीटर और बचा है और अभी तो रुको। अरे ये तो वापस घर पे पहुंच गए।